तो कल हमने चौथे अध्याय में 13वां श्लोक देखा, जहाँ पे हमने नींद के बारे में सुना। नींद नहीं लेने की वजह से होता क्या है। और आज श्लोक नंबर 14, कास अवरोध करने के बाद, माने खांसी या खांसना, उसको अगर हम अवरोध करते हैं या रोकते हैं तो उसका इम्पैक्ट क्या होता है और शरीर के ऊपर उसका परिणाम कैसे आता है। तो उन्होंने कहा है कि अवरोध के लिए खोखला वाढतो यानी खांसी बढ़ जाती है, श्वास होता है, अरुचि होती है, हृदरोग होता है, उसकी होती है और उसकी यानी हिक्का, और क्षय भी होता है। तो यहाँ पर इम्पैक्ट समझने से पहले ये समझना जरूरी है कि कास क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, कास ये जो लक्षण है खांसी या खांसना, इट इज़ नीड ऑफ द बॉडी, क्योंकि वो एक प्रतिक्रिया है और प्रतिक्रिया देनी पड़ती है। किसके द्वारा? प्राण के एरिया में, प्राणवः स्रोतस् का मूल स्थान हृदय, जो दो है, आमाशय और हृदय, और इनके द्वारा दी गई प्रतिक्रिया है कास। किस चीज़ की? तो ये फैक्टर्स हमें समझना जरूरी है कि कास कैसे उत्पन्न होता है। तो कास उत्पन्न हो सकता है वेगस रिलेटेड प्रेशर फैक्टर्स। कास यानी हृदय की गति तो बढ़ती है, लेकिन प्राण का सपोर्ट नहीं मिलता है, तो खांस के हमें सांस अंदर लेनी पड़ती है। कास क्या है? शोथ और शैथिल्य जहाँ पर उत्पन्न होता है, बड़े आंतों में उत्पन्न हुआ तो वो उदावर्त है, हृदय के स्थान पर उत्पन्न हुआ तो वो कार्डियाटिस है, अन्न नलिका अगर शिथिल हो जाए तो सोते समय कास उत्पन्न हो जाता है और वो नलिकाएं खुलती हैं, तभी रेस्पिरेशन की डिमांड फुलफिल होती है। कास क्या है? आमाशय का शोथ है, जहाँ पर हृदय को, आमाशय को हिलाने के लिए जो पावर चाहिए वो पावर कम गिरती है, तब खांसी आती है। कास क्या है? इट इज़ द इरिटेशन ऑफ थ्रोट व्हेन देयर इज़ अ फीवर पैथोलॉजी। ज्वर होता है तब रक्तवाहिनियाँ फूल जाती है तो थ्रोट इन्फेक्शन होके खांसी आती है। कास क्या है? इट इज़ अ ऑब्स्ट्रक्टिव पैथोलॉजी रिलेटेड सिम्टम, जहाँ पर प्राण का पूर्ण नहीं हो पाता ड्यू टू डीएनएस, ड्यू टू साइनोसाइटिस, तब कास होता है। कास क्या है? रक्तफेन प्रभाव से बने हुए फेफड़े
रक्त ना मिलने पर जो प्रतिक्रियाएं देते हैं वो है कास, दैट इज क्षतज, कास। अब जब कास आने लगता है, हम रोकते हैं उसको, तो खांसी तो बढ़ने वाली है, क्योंकि ये सभी जो फैक्टर्स है जिनकी वजह से एज अ प्रतिक्रिया कास आने लगा है, अगर उसको आप रोकते हो तो वो तो बढ़ने वाला है। द नेक्स्ट वन, श्वास, आमाशय समुद्भव, तमक श्वास, है ना। बाकी तो दो काम के नहीं है, श्रमश को कुछ करना नहीं पड़ता। और हम जो ट्रीट करते हैं वो होता है तमक श्वास, जो आमाशय समुद्भव है। अब आमाशय में तो शोथ है, जिसकी प्रतिक्रिया स्वरूप एक्चुअल कास उत्पन्न हो रहा है। तो वो शोथ वाला कास अगर हम दबाते हैं तब परमानेंट श्वास क्रिएट होता है, क्योंकि उसका परिणाम लॉन्ग ड्यूरेशन पर हार्ट के ऊपर होके श्वास उत्पन्न होता है। द नेक्स्ट वन, अरुचि, which I have described for many times, रुचि एंड अरुचि। तो जहाँ पे आमाशयगत क्लेदक कफ की क्वालिटी, त्याला एक रसायन वाटी द्या, नाही तर माझं बोलणं बंद होईल, बराच वेळ झाला आता। जहाँ पे क्लेदक कफ की क्वालिटी बिगड़ जाती है, वहाँ पे एक्चुअल सलाइवा बिगड़ता है। एंड द आमाशय इज अ समुद्भव स्थान ऑफ श्वास एंड कास। इसलिए जब हम दबाने की कोशिश करते हैं तो आमाशय शोथ बढ़ता है और उसी कारण सलाइवा की क्वालिटी बिगड़ती है, तब अरुचि उत्पन्न होती है। हृदरोग जो मैंने डिस्क्राइब किया कि हम जब भी वेगस रिलेटेड कॉजेस देखते हैं, चाहे वो उदावर्त हो या ऑब्स्ट्रक्टिव पैथोलॉजी हो या थ्रोट इन्फेक्शन हो या फिर बाकी चीज़ें हो, आमाशय हो, इन सभी का जो केंद्र स्थान है जहाँ पे कंट्रोलिंग फैक्टर है वो है हार्ट। और जब हम खांसी को, कास को दबाते हैं फॉर मल्टीपल टाइम्स, मेनी टाइम्स, तो वो हृदरोग में कन्वर्ट हो जाता है। हमारा हृदरोग यानी हार्ट डिसीज नहीं है। हमारा हृदरोग रस से, रक्त से, उदावर्त से, पचन वह संस्थान, रस वह स्रोत से रिलेटेड है। इसलिए आप जब हृदरोग के चिकित्सा में जाओगे तो आपको हृदरोग सच में समझ में आएगा कि हमारा हृदरोग क्या है। द नेक्स्ट वन, हिक्का, वो भी वही है, आमाशय और अन्न नलिका का शैथिल्य। एंड द लास्ट वन इज क्षय, जो मैंने कहा अगर उसको हम सप्रेस करते हैं तो इट इज इंक्रीजिंग योर हार्ट रेट, prone to heart disease also. And what is a kshay? It is related with chandrama, it is related with द्रवगुण, रक्त, शुक्र, रस। और ये सभी की सभी जो पैथोलॉजी और फिजियोलॉजी मैंने आपको कही है अबाउट कास, ये हृदय की तरफ जाती है। तो जो लोग 6 महीने तक खांसते हैं उनको क्षय होने वाला है। आप उसको कॉक्स कह सकते हो कि कास में से जो क्षीण हो जाए तो उसको क्षय कहा जाएगा। जहाँ पे अगस्ती प्राश नाम का रसायन आता है, 64 प्रहरी पिंपली आती है, स्वर्ण मालिनी वसंत आता है, प्रवाल पिष्टि आती है,
तो ये सभी चीज़ें अगर हम देखते हैं तो कास जो है रक्त से, रस से, क्षयज, क्षतज, क्षतज में रक्त प्रकोप है उससे, क्षयज में चंद्रमा से, तमक में रसवह स्रोत से जुड़ा हुआ है। पोस्ट फीवर जो कास आता है वो रुक्ष गुण के कारण आता है और उसमें अम्ल रस की आवश्यकता होती है। इसलिए जब हम छाछ वाली कढ़ी बनाते हैं पोस्ट फीवर कंडीशन में अगर पेशेंट को देते हैं तब उसकी खांसी रुकती है। कोविड पीरियड में हमने जो रसायन वटी बनाई उस रसायन वटी के कारण, चूसने के कारण जो लोग O2 डाउन होता था जिन लोगों का, तो वो चूसने से कम होते थे, खांसी कम होती थी। सो इन्फ्लेमेशन ऑफ दैट एरिया which is obstructing airways, that is esophagus and trachea, the junction of esophagus and trachea, उसको खोलने का काम वो रसायन वटी करती है। एंड द व्हाट डज ब्रह्मा, ब्रह्मा क्या करता है, तो वो साइनस को क्लियर करता है। द नेक्स्ट वन रसायन नश्य क्या करता है, जो कफ है उसको, जो चिपका हुआ कफ है उसको चलायमान करके एज ए एक्सपेक्टोरेंट काम करता है। रुद्रोग फार्मूला जिसमें कोष्ठ है, विश्व माने सौंठ है और पुष्कर मूल है, बाकी सब कंटेंट्स जो प्राण हरित की है। तो ये सभी रसवह स्रोत जो जिसका मल एक्चुअल कफ है उसको करेक्ट करने का काम करते हैं। इफ़ यू रीड क्रव्याद रस, जो हमारा एक्चुअल उस टाइम का सेंट्रल थीम था, लोगों को लगा कि हम श्वासकाश चिंतामणि से कोविड करेक्ट कर रहे हैं। इट वॉज वन ऑफ द टाइप ऑफ फीवर जो अजीर्ण से हो रहा था, आमाशयगत अजीर्ण। व्हाट वाज कोविड सेकंड वेव, एक्चुअल वो आमाशय से रिलेशन था उसका, लेकिन सभी को लगा कि वो रेस्पिरेटरी सिस्टम है। नाउ दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन आयुर्वेदिक फिजिशियन एंड आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर क्या करता है, कंपैरेटिव डायग्नोसिस करता है। उन्होंने खांसी की तो इधर झील लिख देता है, और कई बार लोग खांसते हैं तो उसको पता ही नहीं चलता, तो फिर वो कॉलेज में कहीं पे सुना हुआ रहता है कि शीतोफलादि चूर्ण, श्रृंग भस्म प्रवाल पिष्टि रससिंदूर। क्यों रससिंदूर, क्यों प्रवाल पिष्टि, क्यों शीतोफलादि चूर्ण? व्हाट आर द कंडीशंस ऑफ दीज ड्रग्स फॉर यूटिलाइजेशन? जब तक खांसी ही पता नहीं है तब तक आप यूज कैसे करोगे? तो कोविड में यहाँ पे गफलत कहाँ पे हुई कि सभी ने उसको लंग्स का समझा, स्कोर्स निकालते रहे, है ना, 21 स्कोर्स है, 24 है, जिएगा नहीं। तो हमने, यू कांट इमेजिन, हमारे पास अभी भी केस पेपर्स है उसके। एट दैट टाइम नियरली 500 से 600 आईसीयू के पेशेंट जिनको अभी लेके जाओ ऐसा बोला था, उनको करेक्ट किया था। कैसे करेक्ट किया था? तो वो जो चिपका हुआ कफ था श्वास और अन्ननलिका के बीच में, उसी को हमने टारगेट किया था। एयरवेज खुल गए तो सैचुरेशन बढ़ गया, पेशेंट का डिस्निया कम हो गया एंड पेशेंट वाज ऑल राइट। इन 3 डेज 4 डेज हमने मर्यादा रखी थी कि पेशेंट हमको 24 आवर्स देना चाहिए। हमारी दवाइयाँ शुरू हुई है, उससे 24 आवर्स में वो बाय बाय ना कर दे। 24 आवर के बाद हमारी जिम्मेदारी, क्योंकि हमने जो भी मल्लगर्भ हो, पोट्टली हो, हेमगर्भ हो, ऐसी कुछ चीज़ें यूज़ की थी, तो उसमें एक्चुअली ये सब कोविड वर्क जो है ग्रेट रहा। और कई लोग दरवाजे बंद करके बैठे और हम पूरे के पूरे दरवाजे खुले करके बैठे थे। हालांकि हमारे यहाँ अभी भी ऑन द रिकॉर्ड है कि किसी ने मास्क नहीं पहना।
25 लोग काम करते थे, 24 आवर हमारे क्लिनिक्स चलते थे। बम्बई से कॉल आता था, किट है क्या, बम्बई भेजना पड़ता था। तो यहाँ से बम्बई तक काम हुआ। इन शॉर्ट मॉरल ऑफ द स्टोरी कि आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम को समझने के लिए उसके जितने भी एक्चुअल मैंने एंगल्स आपको दिखाए हैं कि क्या क्या हो सकता है, तो वो सभी के सभी एंगल्स अगर आप रेस्पिरेटरी सिस्टम में यूज़ करोगे तो कोई भी एलर्जी हो, खांसी हो, अस्थमा हो, लोग कहते हैं अस्थमा करेक्ट नहीं होता, आई चैलेंज, 3 महीने में अस्थमा करेक्ट होता है, दुरुस्त होता है। लंग फाइब्रोसिस की कंडीशन छोड़कर बाकी सभी अस्थमा ऑन रिकॉर्ड में कह रहा हूँ आपको 3 to 4 मंथ्स में करेक्ट होते हैं, क्योंकि वो रसवस्तुतस का है। तो हमारा ये उत्तरदायित्व है या जिम्मेदारी है एज अ आयुर्वेदिक फिजिशियन बोलो या आयुर्वेदिक स्नातक बोलो, आपके प्रिंसिपल्स एक्चुअल मेडिकल फील्ड का विजन या दिशा बदल सकते हैं। आपको इसको डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के तौर पर रखना पड़ेगा। दुनिया कब मानेगी? तभी मानेगी। तो पहले अस्थमा के क्या सिम्टम्स है वो लिखो और बाद में जो भी रहा है वो लिखो, वही डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। उसके HRCT में वगैरह कुछ भी बदलाव नहीं होता है, क्योंकि वो हमारा नॉर्म नहीं है। हमने उसको स्टमक का समझा है, उसको लंग्स का नहीं समझा है। सो रसवस्तुत से रिलेटेड जो भी सिम्टम्स हो या फिर रसवस्तुत से रिलेटेड जो भी नॉर्म्स हो, आपको उसको बिठाना है। थैंक यू फॉर टुडे।